अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको कहूँ कि मेरे बाबा जानी ऐसे करते थे, तब मैं हाथ सोती थी अपनी एयर बंद करती थी, तो वो ऐसे करते थे, कराटे मारते थे, कराटे मारते थे। और फिर मैं हाथ ली सोती थी और मेरी अम्मी भी ऐसे करती, मेरे मामा और बाबा भी करते हैं, दादू भी करते हैं और माँ ऐसे करती और बेबी ऐसे।